अरे भैया जी अलहरम आप ही हो गया? जी भैया जी। अरे भाई बड़े फेमस हो रहे हैं यार किराने के अंदर आप तो। भाई ऐसा क्या खिला रहे हो आप लोगों को जो फेमस हो रहे दो हैं? आइटम है, चिकन फ्राई है और चिकन टिक्का है। चिकन फ्राई और चिकन टिक्का। जी आप भी कभी आइएगा। तो भाई ये कौन सी चिकन फ्राई है आपकी? दिखाओ तो सही। भैया जी एक बात तो बताओ। जी भैया। भाई कैसे दे रहे हो आप ये बताओ। 300 रुपये किलो, सबसे सस्ती और सबसे अच्छी। जो भी कोई एक दफ़ा खा के जा रहा है ना, वो दोबारा आना। भैया यही बना रहे हो क्या? ये पीली पीली सी जो बना रहे हो आप? ये इसमें क्या मिला रहे हो आप? इसमें तो बहुत आइटम है, क्या बताऊँ आपको, बहुत आइटम है। कुछ सिगरेट है क्या आपका? जी सिगरेट है। एक बात तो बताओ आप, इसको खाने के लिए कहाँ आना पड़ेगा? मैं ये कांड लाट का किराना के अंदर